ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब ख्वाजा नईमुद्दीन साहब के केयर न्यूट्रिशन सेंटर अकबर बाग में मुनक़िदा 47वीं महफ़िल क़िरत में क़ुराए किराम ताम नोश फरमाते हुए देखे जा सकते हैं। इस महफ़िल में इब्तिदा में आपने क़ारी मोहम्मद अब्दुल क़य्यूम शाकिर साहब से क़िराअत कलाम पाक समाअत फरमाई।